हाँ ठीक है। तो हेलो एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। तो अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि भैया हर वीडियो की शुरुआत तो जिम से ही होती है, आज बाहर कैसे। तो ये पहला मोटो ब्लॉग है मेरा, आई होप आपको पसंद आएगा। तो एंड आज है 31st नाइट, तो चलो देखते हैं क्या माहौल है बाहर का। ठंडा बहुत है यार, हाय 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 हाय। देखो क्या हालत है भैया। कल तो बहुत कोहरा था, कल 8 साढ़े 8 बजे तक इतना कोहरा हो गया था, कुछ नहीं दिख रहा था। चलो आप चेक करते हैं। देखो भाई क्या सजावट है, ओए होए होए होए। अरे वाह, अरे वाह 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 वाह। आप सभी को विश यू वेरी हैप्पी न्यू ईयर। आई होप 2022 आप लोगों की लाइफ में कुछ नया हो, बहुत अच्छा निकले। पिछले साल की तरह नहीं भाई, बहुत खेल लिया। अरे बाप रे, शायद वॉइस क्लियर आ रही होगी आप लोग को। चलो देखते हैं। जैसे ये हाईवे ही है अपना, और ये है सामने जो है ना, ये जैन मंदिर है, मतलब जैन लोगों का बहुत बड़ा मंदिर है ये वाला। ये है जो यहाँ जब मेला लगता है तो भैया ये पूरा हाईवे जाम हो जाता है। ये आपका सुभाष चौराहा। हाय हाय, टीवी लगा दी गई है लोगों के मनोरंजन के लिए। चलो देखते हैं कहाँ तक। अरे पूरा सजा दिया भाई, अरे भगवान। यहाँ वो था पहले, आई लव फिरोजाबाद, ये इधर है, बट ये बंद है, सब बंद है। यहाँ क्या करते हैं, मतलब जलाते ना इसको चक्कर में लोग यहाँ फोटो वोटो खींचने लगते हैं, और जिसकी वजह से कभी भी कुछ कोई एक्सीडेंट हो जाए, कोई बात हो जाए, तो ये इस वजह से इसकी लाइट वाइट बंद कर रखी है। वैसे ये देखो, ये हमारा फिरोजाबाद, लाइट बंद कर रखी है पूरी। कोई बात नहीं, हमारी है ना लाइट, अपनी पर्सनल लाइट है, उसमें दिखाएंगे सब कुछ। हो। वॉइस क्लियर आ रही होगी यार, नहीं आ रही तो प्लीज बताना। अब फिर इधर पहुंचा दिया। हे भगवान, ठंडा। चलो यहीं से हम लोग मोड़ लेते हैं, आगे वो पूरा हाईवे चालू हो जाएगा, और हाईवे पे हमें जाना नहीं है। एक्सीडेंट वगैरह होते ही रहते हैं। अभी बीच में कुछ टाइम पहले एक तो पूरा हो गया था, अभी कुछ दिन पहले ही यहाँ पे एक्सीडेंट हुआ था, उसका पूरा एक टेम्पो रॉन्ग साइड पे बस में ही घुस गया था। और फिरोजाबाद का बहुत बड़ा मंदिर है, केला देवी। ये सामने शायद अंधेरे में दिख नहीं रहा, बट शनिदेव का मंदिर है।
आज तो भैया इन लोगों से डर लगता है, तो अभी रात में। ये है रात के शेर। ये है फिरोजाबाद। ये ऐसी जगह लगाया है ना, अब ये पुल है, यहाँ पे गाड़ियां आती जाती रहती हैं। जो जलता है ना तो लोग यहाँ फोटो खिंचाते हैं। फोटो खिंचाने के चक्कर में किसी दिन कोई हादसा हो जाएगा, कुछ हो जाएगा, तो यहाँ पे लाइटें बंद करके रखी हुई। जाने दो भाई। ये लोग नहीं देखते रात में सड़क क्रॉस करते, क्योंकि सब लोग टिकाए रहते हैं ना, एक एक दो शीशी। अब फिरोजाबाद है भैया, तो कांच की नगरी है, फैक्ट्री एरिया है, सब मजदूर रहते हैं। तो भैया दिन भर की थकान कहाँ मिटाई जाए, यहीं मिटाई जाएगी। और कहाँ मिटाई जाएगी? ये हमारा चौराहा। लोग देख रहे हैं क्या कर रहा है। ये आपका जैन मंदिर है पूरा। नीचे मार्केट है। अरे पूरा लगाते हैं। चलो आगे घूम के आते हैं अपने चौराहे से उधर की साइड। वैसे ये है मेरा चौराहा। मेरा चौराहा मतलब मेरे घर की तरफ जाने वाला रास्ता। मैं तो मुझे कोई दिक्कत नहीं अपने घर का रास्ता बताने में। हमसे कौन मिलने आने वाला है यार। ना हम इतने बड़े यूट्यूबर हैं कि हमारे घर पे लाइन लग जाएगी, भीड़ लग जाएगी, ना हमारा कुछ फायदा। ये हम लोग आ गए मीरा चौराहे पे। मीरा चौराहा बोले तो यहाँ सेंट जॉन्स स्कूल है, मतलब ये लेफ्ट हैंड साइड में सेंट जॉन्स स्कूल है। यहाँ से अंधेरा है। अच्छा बेटा पैसा बचा लिए, ये कोई दिक्कत नहीं, अपनी लाइट काम आएगी यहाँ। ये हम कहाँ आ गए? राजा के ताल के चौराहे पे। ये लाइटिंग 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 चल गई लाइटिंग। खर्चा के लिए भाई, खर्चा। आप लोग भी सोच रहे होंगे ना, कभी यूपी की भाषा बोलता है, कभी इलाहाबाद की बोलता है, कभी मुंबई का बोलता है। तो भैया मेरे तो यहाँ पे सब कॉलेज फ्रेंड जितने भी थे ना, मोस्टली इरशाद भाई, जावेद भाई और भी बहुत लोग थे मेरे जो मुंबई से थे। अपने वो दोस्त बने थे बेहतरीन वाले, आज भी है, अपने अपने फील्ड में सब बढ़िया कर रहे हैं। अपने अपनी फील्ड में सब बढ़िया कर रहे हैं। तो बस 5 साल बिताए उनके साथ में भैया, तो थोड़ा बहुत तो आता है ना। दिल्ली के भी दोस्त हैं हमारे, संजू भाई मेरे, बहुत याद आती है लोगों की यार। क्या टाइम था, कॉलेज टाइम सबसे बेस्ट यार। 5 साल आप सिर्फ अपनी जिंदगी जीते हो, किसी से कोई लेना देना नहीं। यहाँ मिलती है कुल्हड़ चाय, देख रहे हो, 2 है, एक बाहर एक अंदर। यहाँ देखो लगा रखा पूरा झंझट वहाँ का। और वैसे ये रास्ता पूरा कहाँ जाएगा रे? आगरा जाएगा बाबा? ये जाता है सीधे आगरा। यार यहाँ भी बन गया यार, काफी बन गया है बाप रे। ये जो पुल देख रहे हो आप, ये आप इस पे से सीधे इटावा वाले रूट में चले जाओगे, ऊपर ही ऊपर।
मतलब इतने मोड़ हो गए हैं कि आदमी एक गलत टर्न लेता है तो गलत ही चला जाता है। टेस्टी बाइट, बेहतरीन बाइट, खाना खाया है मैंने यहाँ पे, अच्छा मिलता है। प्रेम भाई, याद आ गई टेस्टी बाइट में तुम्हारी। आज से 2 साल 3 साल पहले, जो मतलब 2 वायरस से पहले 31st का तो इतना खाली नहीं है। मतलब मजे लेते रहते थे, मजे मिले तो होटल पे जाते थे, खाना पीना सब कुछ मौज मस्ती इंजॉयमेंट होता था, फिर अपना आते थे आराम से। लेकिन यार ये सब वायरस में क्या बताएं, हद करते ये। आपको एक इंटरेस्टिंग चीज दिखाता हूँ। इंटरेस्टिंग मतलब मोस्ट इंटरेस्टिंग है अपने फिरोजाबाद की। अभी रिवर्स लेके गाड़ी उधर से घुमा के लाऊंगा, तब दिखाता हूँ। चलो वैसे तो ज्यादा दूर नहीं जाना क्योंकि आगरा थोड़ी ना जाना है। दिल्ली 250 टूल्लाहाट। दिल्ली नहीं जाना बाबू, दिल्ली नहीं जाना, दिल्ली नहीं जाना, दिल्ली नहीं जाना, दिल्ली नहीं जाना, दिल्ली नहीं जाना। हमें तो मिल गया कट, हमें मिल गया कट। मिल गया कट, चल दिए हम तो। एक चीज दिखाता हूँ, ये नहीं है मतलब बहुत ही ऐसी है। ये जो मंदिर है ये देखो, पहले तो हैजार्ड बंद करो। ये मंदिर देख रहे हो आप, ये कोई आम मंदिर नहीं है। ये है माँ वैष्णो देवी का मंदिर है। जैसे पिंडियाँ वैष्णो देवी मंदिर पे रखी हुई है ना आपके वहाँ पे, सेम पिंडियाँ वहीं से यहाँ पे आके रखी गई हैं। तो इसकी भी उतनी ही मान्यता है जितनी वहाँ पे है। बट देखो अभी क्या बताएं, मंगलवार के दिन तो यहाँ इतनी भीड़ हो जाती है, और नवरात्रि में उसमें, और सेम वैसे ही बना हुआ है, गुफा है पूरी, सब कुछ है, और आपको उसी तरीके से जाना है, और सब कुछ है इसमें। जैसे ही आप एंटर करोगे, एंटर करते ही आपको सबसे पहले माता रानी के दर्शन होंगे। दिखाता हूँ एक मिनट, ये गेट है। मतलब जैसे ही आप अंदर एंटर करोगे, माता रानी की बहुत बड़ी मूर्ति लगी हुई है। मूर्ति के दर्शन करो, दर्शन करके फिर सीधे साइड से उल्टे हाथ से रास्ता है। रास्ता जैसे ही आप चढ़ोगे अंदर, आपको सेम टू सेम वही फीलिंग मिलेगी। बहुत ही अच्छा मंदिर है यार। जय माता रानी, माई मेरी कृपा करवा के रखना हमेशा। उसका रास्ता वैसे नीचे से है, मैं ऊपर पुल से आया हूँ। मोबाइल वगैरह अंदर अलाउ नहीं है। चलो मैं किसी दिन आऊँगा, अगर मौका लगा दोबारा अगर मोटो ब्लॉग करने का, तो किसी दिन ठीक से आपको दिखाऊंगा। इस मंदिर से मेरी बहुत यादें हैं। काफी टाइम पहले मैं आता था यहाँ पर, 5-6 साल होगा। फिर मैंने छोड़ दिया, मतलब छोड़ दिया बोले तो मैं आ नहीं पाता, क्या बोलूँ। ऐसा थोड़ी ना है कि मतलब मैं नास्तिक बन गया, बट वही है कि बस अब मन नहीं करता आने का।
हाँ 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 हाँ, कुछ टाइम पहले समथिंग 16 15 16 सन सन हाँ 2015 16 में लाइफ ऐसे घूमी थी कि सब चला गया था। ये इसके आगे अंधेरा है, अब उजाला ही उजाला है। ये जम गया ये बाबा रे बाबा, फिरोजाबाद को बोला फुल पप्पा, अरे भाई रे भाई। तो उस टाइम पे ऐसा हुआ यार कि सब कुछ खत्म हो गया था 2016 की टाइम, और भी बहुत कुछ हो गया था। समझ ही नहीं आया साला क्या चला जिंदगी में। होता ना जब आदमी ठोकर खा जाता, ठोकर बहुत बड़ी खाई थी मैंने, लाइफ की लग गई थी मेरी, सब कुछ खत्म हो गया था। मेरी जॉब चली गई थी और भी बहुत कुछ हो गया था। मतलब 16 दिन तक मैं कोमा में था हॉस्पिटल में, अपने ट्रॉमा सेंटर में। अब सोच के हंसी आती है यार, क्या बताऊं, ऐसी हालत हो गई थी, कुछ था ही नहीं उस टाइम पे लाइफ में। लेकिन जब ठोकर लगी उसके बाद संभले क्या, कुछ अपने यार दोस्त थे जो आज भी है, ऐसा नहीं है भैया आज नहीं है, आज भी है, ठीक है। उन्होंने समझाया, प्रेम भाई लव यू यार, और मनीष था अपना नारंग दांत, तू देख रहा था ये वीडियो, लव यू ब्रो। तो इन लोगों ने समझाया, ये लोग थे भाई हॉल टाइम वहीं पे रहते थे। और भी विशाल, मोनू गया था, मोनू, हाँ मोनू भी था, मोनू भी था, मेरे को पता नहीं शायद। तो ये लोग आते थे वहाँ पे देखने के लिए, स्पेशली भाई मनीष तो 24 घंटे साथ ही रहता था, मनीष था। तो ये लोग ने बहुत हेल्प करी है। दोस्त मिले लाइफ में, लेकिन वो है ना ऊपर ऊपर दिखाने वाले अलग होने चाहिए, और जो दोस्त सबका हमेशा काम आए लाइफ में, जो बोलते ना जो मुसीबत में काम आए वही सच्चा दोस्त है। तो इन लोगों ने समझाया, प्रेम ने और मनीष ने, ये लोग आते थे मिलने, प्रेम आता था, प्रेम ने भी समझाया कि यार लाइफ को ऐसे मत चलाओ, लाइफ ठीक करो, ये है वो है। मैं उस बंदे को बहुत इज्जत देता हूँ यार, प्रेम को, दोस्त है मेरा। उसने मेरी लाइफ चेंज की, मैंने लाइफ में दोबारा पीछे मुड़ के नहीं देखा उसके बाद से, जब उसने समझाया मुझे। उसके बाद मैंने दोबारा अपने आप को, अपनी जॉब को कंफर्म करवाया, फिर जॉब लगी मेरी दोबारा, फिर एक जगह मैंने सेटलमेंट किया जहाँ पर थोड़ी इनकम चालू हुई। जब इनकम चालू हुई तो फिर मेहनत चालू हो गई, और जब मेहनत चालू हो गई तो करते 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 2021 खत्म होने को है, लास्ट डे है, मजा ही आ गया है, कोहरा ही कोहरा है। तो 2021 खत्म ही हो गई लास्ट, और आज देखो लाइफ कहाँ है, मजे में है, एंजॉय करते हैं हर चीज लाइफ को। सबको ये मेरे पास, मेरा सब कुछ चला गया था, मॉम डैड सिस्टर सब A to Z फैमिली अभी सब दूसरा थी। लेकिन आज के टाइम पे सब कुछ है, सब लोगों का प्यार है, सब लोग साथ में है। स्पेशली मेरे यार दोस्त जो मेरे को, स्पेशली फ्रेंड दोस्त मेरा भाई, मेरा बहुत पप्पा है। जब भी मुझे जरूरत पड़ी उस बंदे की, अपना बंदा प्रेम है, मनीष है, ये लोग मेरे को जब भी जरूरत पड़ी रात में 12 बजे 2 बजे, भाई मेरे को जरूरत है, चाहे वो फाइनेंशियल हो, चाहे वो कैसी की हो, कि भैया थोड़ी हेल्प, हाँ लेना यार, खत्म कर बस। उसके आगे तो पूछते नहीं कब तक होगा, क्या मैटर है, क्या नहीं है, किस लिए ले रहा है, क्या जरूरत है। तो दोस्त ऐसे ही होने चाहिए भाई। प्रेम मनीष लव यू भाई। जिंदगी ऐसे ही चलती रहती है, सबकी लाइफ में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती है, आती ही है यार। लाइफ इज ऑल अबाउट प्रॉब्लम्स। अगर फेस नहीं करोगे तो सीखोगे कैसे, क्या कर रहे हो, सीखो। इसलिए अब तो काफी मजबूत हो चुका हूँ ना, अब तो मैं हर चीज खेल लेता हूँ, भाई कैसे भी प्रॉब्लम हो, कोई भी हो। ये नहीं देखते कि भैया अरे यार ये क्या है साला, अब क्या करेंगे जिंदगी में, अरे बाबा अब तो कोई भी हो, कैसी भी हो, वो चीज स्टार्ट होती है, खत्म भी होती है एक ना एक दिन। प्रॉब्लम्स आती है तो प्रॉब्लम जाएंगे भी ना, आज तक हाथ धर के थोड़ी ना बच जाते हैं। Life is all about
posing the problem to the courts. ये नमस्ते आंटी जी। आंटी जी थी? अरे नहीं रे, प्रियंका जी। हाय ना भैया, जैसे अपने एक यार है विमाल देख रहा है क्या? होल्डिंग लग चुकी है, मैंने देखा अभी। समझ गया हुआ, क्या बता दिया। पॉलिटिक्स के चक्कर में नहीं घुसना। अपने सारे यार दोस्त कोई इसमें कोई उसमें, हर पार्टी को है इधर उधर। भैया हम काय को लिए किसी पर बात, ये क्या है? लगता है अरे भाई साहब, अच्छा ये कल वाला मैटर है जो आग लग गई थी। ओके, चलते ट्रक में जो आग लगी थी हुई। ओह माय गॉड, कौन बच रहा है? मेरा दोस्त स्पाइडर घंटों में निकल गया करके। भैया फ्लैट की कीमत तो मालूम है? हमारा फिरोजाबाद, अरे यार हमारा फिरोजाबाद आप लोग को लगेगा कि बहुत छोटा सा है। क्या है, केवल कहाँ की है, फैक्ट्रियां है ये? नहीं रे बाबा, यहाँ अगर आप फ्लैट लेने आओगे ना तो 1-1 करोड़ का फ्लैट है। दिल्ली फेल है इसके आगे तो भैया। और ज्यादातर चौराहे पे तो पूरी अलग सोसाइटी है, वो ऑर्चिड ग्रीन है, मतलब जैसे सब जगह होती है, वो तो पूरी एक अलग दुनिया है। कभी मौका मिला तो दिखाऊंगा अंदर से। हाँ, ऑर्चिड। तो भैया हमारे फिरोजाबाद को छोटा मोटा मत समझना, 1 करोड़ के फ्लैट है यहाँ पे। और मेन सिटी के अंदर ले लो, सिटी के बाहर ले लो, कहीं भी ले लो, फर्क नहीं पड़ता। लेकिन चाहिए तो बड़ा। दिल्ली में तो 40-50 लाख में तो 2 BHK मिल जाएगा, लेकिन यहाँ 1 करोड़ लगता है भैया। 70-75 लाख रुपया। बाकी तो अपनी सेटिंग है आपकी, अगर जैसे बन जाए वैसे चलाओ। मजा है। वैसे तो मेरा फिटनेस का चैनल है, जो चीज है अपने पास वो तो दे सकते हैं। जय हो हनुमान जी बाबा मेरे, जय हो बजरंग बली बाबा। इतना बड़ा ब्रेकर, ये देख रहे हो, ये अंकल देख रहे हो, ये गमछा। इसीलिए फॉग लाइट लगा के जला के जलना जरूरी होता है हमको, क्योंकि भैया ये है यूपी, और यूपी में भैया है अनुशासन। दिखा ना जैसे अभी पहले ये हॉर्न बहुत बेकार लगता है मुझे। साउंड नहीं सुनना मुझे कभी जिंदगी में। भगवान न करे भैया ये साउंड कभी किसी की जिंदगी में सुनने को मिले। बहुत क्या लग रहा है ना, बहुत एकदम लाइटिंग खूब से। 26 जनवरी वाली फीलिंग आ गई रात्रि से, ये लगा ही रहेगा। हाय मस्त लग रहा है। ये है मून होटल, हर चीज के लिए सुविधा है अंदर। ठीक है, चीप एंड बेस्ट। चीप बोले तो अच्छा खासा आदमी भी खा सकता है, पी सकता है, वो भी है। बाकी समझ रहे हो ना आप लोग। चलो भैया चलते हैं घर पे, आ गए अपने मोहल्ले वाले चौराहे पे। बाप रे, तो चलो फिर मिलते हैं घर पे। ठीक है, घर पहुंच के बात करता हूँ। आई होप आपको मेरी ये मोटो ब्लॉगिंग जो मैंने फर्स्ट टाइम की है वो पसंद आई होगी, और चैनल पे कुछ नया ट्राई किया है। ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना, लाइक जरूर देना, प्यार अपना जरूर देना। तो चलो मिलते हैं फिर अपने जिम में ही मिलेंगे। मैं ट्राई करूँगा कि हफ्ते में 1 या 2 वीडियो अपने मोटो ब्लॉगिंग चलेगी, मिलती रहेगी आपको। अपने फिरोजाबाद को एक्सप्लोर करता रहूँगा मैं। ठीक है, चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करना, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। ठीक है, चलो बाय, टेक केयर। ये है हमारे त्रिलोकी भेलपुरी वाले, सबसे बेस्ट भेलपुरी वाला।
मस्त बना था, मस्त। हमें भूख लगती है जैसे जिम के बाद में कभी कभार, तो चीट करने का मन करता है ना कभी हफ्ते में, तो भेलपुरी आके गप्पा गप खा लेता हूँ मैं।